सावन में महादेव को चढ़ाएं ये दस फूल एक धतूरा का फूल भोलेनाथ को धतूरे के फूल चढ़ाने से कालसर्प और पित्री दोश दूर होता है दो आग का फूल माना जाता है कि शिव को यह फूल चढ़ाने से सभी दोशों से मुक्ती मिलती है तीन अपराजिता का फूल महादेव को अपराजिता का फूल चढ़ाने से सुक्समरिधी आती है आर्थिक स्थिती मजबूत होती है चार शमी का फूल भगवान शिव को शमी का फूल अर्पित करने से शनी देव की विशेश कृपा बनी रहती है 5. चमेली का फूल मान्यता है कि भगवान शिव को चमेली का फूल चढ़ाने से वाहन सुख मिलता है 6. सफेद कमल मान्यता है कि महादेव को सफेद कमल चढ़ाने से घर में धन की वर्षा होती है 7. कनेर का फूल शिवलिंग पर कनेर अर्पित करने से धन्वैभव बढ़ता है और दरिद्रता का नाश होता है आठ अगस्त्य फूल भगवान शिव को अगस्त्य का फूल चढ़ाने से समाज में मानसम्मान और यश में वृध्धी होती है नौग बेल का फूल शास्त्रों के अनुसार शिवलिंग पर बेल का फूल चढ़ाने से सुखसमरिधी की प्राप्ती होती है दस बेला फूल शिवलिंग पर बेला का फूल अर्पित करने से शादी की बाधाएं दूर होती है